हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि डेल के लैपटॉप में एसएसडी को कैसे इंस्टॉल करना है। ये हमारे पास डेल का लैपटॉप है, राइजन सीरीज मॉडल है ये। सबसे पहले हमने इसको स्विच ऑफ कर लेना है। फिर इसके बेस पे स्क्रूज दिए हुए हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 स्क्रूज को हमने अनस्क्रू करना है। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच है, सो हमारा बेस बाहर की तरफ निकलेगा। जो ये राइटर का स्क्रू है इसकी साइज़ अलग है, बाकी सभी स्क्रूज की साइज़ सेम है। जो ये 3 बेस की साइड में हिंज की साइड में स्क्रूज आते हैं, ये बाहर नहीं निकलेंगे, ये अंदर से लॉक होते हैं। अभी हमने ओपनर की मदद से बेस और टच पैड के बीच में जो गैप आता है उसमें हमने ओपनर को डाल के इसे अनलॉक करना है, प्लास्टिक के लॉक्स को। धीरे से बेस को हमने ऊपर की तरफ उठा लेना है। ये हमारा बेस निकल गया। ये आप देख सकते हैं, ये हमारी बैटरी। सबसे पहले हमने बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है। ये जो केबल होती है इसको हमने स्लाइड करके बैटरी की ओर निकाल देना, मीन्स कनेक्टर से स्लाइड करके ऑपोजिट डायरेक्शन में निकालनी है केबल को। अभी यह है हमारे पास एसएसडी की ऑप्शन है, इस पर हमने एसएसडी को डालना है। ये हमारे पास है WD की एसएसडी है 256 GB, ये आप देख सकते हैं। अभी हमने ये आप देखिए एक स्क्रू दिया हुआ है, इसको हम खोलेंगे। फिर हमने इस पे एसएसडी को ऐसे डालना है अंदर की तरफ, इसको नीचे रख के ऊपर से स्क्रू टाइट कर देना है। हमारे पास हार्ड डिस्क भी होगी, प्लस हमारी विंडो एसएसडी के थ्रू चलेगी। बाकी आप देख सकते हैं ये 2 स्पीकर्स है, ये बैटरी है, ये रैम की 2 स्लॉट्स बनी हुई है, एक में रैम है और एक की स्लॉट खाली पड़ी हुई है एक्सटेंड अपग्रेड करने के लिए। ये हमारा वाईफाई कार्ड लगा हुआ है, ये प्रोसेसर है राइजन, और ये हीट सिंक और ये फ़ैन। ये पहले भी रिपेयर हुआ है इसलिए ये देख सकते हैं आप, टेप लगी हुई है इसके, ताकि जो फ़ैन की हवा है वो लीक ना हो, सीधा हीट सिंक के थ्रू प्रोसेसर को ठंडा रखें। अभी हमने इसकी बैटरी की जो केबल है इसको हमने इंसर्ट कर देना, अटैच करना है। ये हमारी केबल लग गई। ये ऊपर जो टेप लगी है इसको ऐसे लगा देना हमने। जो ये बेस है हमने बेस को इसके ऊपर ऐसे रखना है, सभी साइड से प्रेस कर लेना है ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपर्ली लॉक हो जाए। फिर हमने ये स्क्रूज जो हिंज की साइड है पहले इनको टाइट कर लेंगे। अभी एक बार खोल के सभी साइड से प्रेस कर लेना है पैनल को ओपन करके, ताकि ये प्रॉपर्ली लॉक हो जाए। अभी हमने इसके बाकी के जो स्क्रूज है उसको हमने लगा देना है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। फ़िलहाल इस मॉडल में राइटर नहीं होता, पर जो ये स्क्रू होता है ये राइटर के होल्डर होता है, वहाँ पे लगता है।
अभी हम इसे एक बार ऑन करके देख लेंगे। F2 प्रेस करके हम बायस में जाएंगे। यहाँ पे हम अब देख सकते हैं ये हमारी है 1 TB की जो इसमें हार्ड डिस्क लगी हुई 1000 GB प्लस हमारी 256 WD की SSD आ गई M.2 PCIe SSD। अभी हम इस पर विंडो इंस्टॉल करेंगे।